हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल बीके फार्मा। प्लीज़ लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब माय चैनल। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कोफाइट सिरप के बारे में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। कोफाइट सिरप यह प्रोडक्ट आपको मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाता है। कोफाइट सिरप इस प्रोडक्ट को मेयर ऑर्गेनिक्स प्राइवेट लिमिटेड कंपनी द्वारा बनाई गई है। प्रोडक्ट इन्फॉर्मेशन, प्रोडक्ट की जानकारी। कोफाइट सिरप इज एन इफेक्टिव फार्मूला फॉर कफ। कोफाइट सिरप खांसी के लिए एक प्रभावी फार्मूला है। इट इज एन एक्सेक्टोरेंट दैट प्रोवाइड्स रिलीफ फ्रॉम इरिटेटेड थ्रोट। यह एक एक्सेक्टोरेंट है जो गले की जलन से राहत देता है। इट हैज़ एक्सलेंट टेस्ट एंड इज शुगर फ्री। इसका स्वाद बहुत बढ़िया है और यह शुगर फ्री है। कोफाइट कंटेन्स ऑल नेचुरल हर्ब्स विथ नेचुरल कलर्स एंड फ्लेवर्स। कोफाइट में प्राकृतिक रंग और स्वाद के साथ सभी प्राकृतिक जड़ी बूटियाँ शामिल हैं। की इंग्रेडिएंट्स, मुख्य सामग्री वसा आधा टोडा, वासिका LF 300 mg, ST ग्लाइसिरिजा ग्लेब्रा RT 400 mg, तुलसी ओसिमम सैंक्टम LF 100 mg, सुंथी जिंगिबर ऑफिसिनेल RZ 400 mg, हरिद्रा करकुमा लौंगा RZ 100 mg, लवांगा माइटस कैरियोफाइलस 20 mg, अमलाकी फाइलेंथस इम्बलिका FR 200 mg, ग्लिसरॉल बेस विथ नेचुरल हर्बल फ्लेवर्स। की बेनिफिट्स, मुख्य लाभ। कोफाइट सिरप विथ वसा ऑफर्स रेस्पिरेटरी सपोर्ट, रिलीविंग कफ कंजेशन एंड ब्रोंकियल स्पाज्म्स। कोफाइट सिरप वसा के साथ श्वसन सहायता प्रदान करता है, खांसी, भीड़ और ब्रोंकियल ऐंठन से राहत देता है। यस्ती एंड तुलसी इन कोफाइट सिरप प्रोवाइड सूदिंग प्रॉपर्टीज एलिविएटिंग थ्रोट इरिटेशन। कोफाइट सिरप में मौजूद यस्ती और तुलसी गले की जलन को कम करने और आराम देने वाले गुण प्रदान करते हैं। सुंथी एड्स डाइजेशन, रिड्यूसिंग डिस्कम्फर्ट, ब्लोटिंग एंड फ्लैचुलेंस। सुंथी पाचन में सहायता करती है, बेचैनी, सूजन और पेट फूलने को कम करती है। हरिद्रा इन कोफाइट सिरप हैज एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज हेल्पिंग टू मैनेज इन्फ्लामेशन इन द बॉडी। कोफाइट सिरप में मौजूद हरिद्रा में सूजन रोधी गुण होते हैं जो शरीर में सूजन को नियंत्रित करने में मदद करते हैं। अमलाकी इन कोफाइट सिरप provides antioxidant support, neutralizing free radicals and protecting against oxidative stress। कोफाइट सिरप में मौजूद अमलाकी एंटीऑक्सीडेंट सहायता प्रदान करता है, मुक्त कणों को बेअसर करता है और ऑक्सीडेटिव तनाव से बचाता है।
गुड टू नो, जानना अच्छा है। शुगर फ्री, चीनी मुक्त। कंसर्न्स, इट कैन हेल्प विथ, वे चिंताएं जिनमें यह मदद कर सकता है। इरिटेटिंग कफ, परेशान करने वाली खांसी। कफ एसोसिएटेड विथ ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकाइटिस से जुड़ी खांसी। चेस्ट कंजेशन, छाती में जमाव। प्रोडक्ट फॉर्म, लिक्विड। डोजेज, खुराक। एडल्ट्स 2 to 3 टीस्पूनफुल 3 times इन ए डे। वयस्क 2 से 3 चम्मच प्रतिदिन, दिन में 3 बार। चिल्ड्रेन 1 टीस्पूनफुल 3 times इन ए डे। बच्चे 1 चम्मच, दिन में 3 बार। इन्फेंट्स हाफ टीस्पूनफुल विथ इक्वल क्वांटिटी ऑफ वाटर 3 times इन ए डे। शिशु आधा चम्मच बराबर मात्रा में पानी के साथ प्रतिदिन, दिन में 3 बार। सेफ्टी इंफॉर्मेशन, सुरक्षा संबंधी जानकारी। रीड द लेबल केयरफुली बिफोर यूज, उपयोग से पहले लेबल को ध्यान से पढ़ें। कीप आउट ऑफ रीच ऑफ द चिल्ड्रेन, बच्चों की पहुंच से दूर रखें। डू नॉट एक्सीड द रिकमेंडेड डोज, सलाह दी गई खुराक से अधिक ना करें। स्टोर इन ए कूल ड्राई प्लेस अवे फ्रॉम डायरेक्ट सनलाइट, सीधे सूर्य की रोशनी से दूर ठंडी सूखी जगह में रखें। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।